आइए दिव्य जड़ी बूटियों के इस श्रृंखला में हम एक और वृक्ष को पहचानते हैं। इसके प्रयोग के द्वारा अपने विविध व्याधियों को दूर करने के लिए हम जुट जाते हैं। यह जो विशाल वृक्ष जिस वृक्ष के ऊपर मैं बैठा हुआ हूँ, इस वृक्ष को सेमल का वृक्ष कहा जाता है। यह अतीव औषधीय गुणों से परिपूर्ण है। आयुर्वेद में इसकी जड़ को जड़ नहीं मूसल बोलते हैं। जिस तरह से मूसली का कंद होता है, मूसली छोटी होती है, उसी तरह से उसी चिकनापन को लिए हुए यह जब छोटा वृक्ष होता है, लगभग 1-2 साल का होता है, वो शकरकंदी की तरह से अंदर से सॉफ्ट होता है, नरम होता है, मुलायम होता है। उसको हम बोलते हैं सेमल की मुसल। तो उसका प्रयोग औषधि रूप में बहुत तरह से किया जाता है। जिनको सर्दी, जुकाम, कफ की शिकायत रहती है, उसके लिए इस सेमल के जड़ का पाउडर और उसमें थोड़ी काली मिर्च या थोड़ी मात्रा में सौंठ को मिला करके आप उसका सेवन कर सकते हैं। इसके छाल के प्रयोग से पूर्व उसमें थोड़ी काली मिर्च या थोड़ी मात्रा में सौंठ मिला दें, क्योंकि यह शीतल होता है, यह पौष्टिक होता है, इसीलिए थोड़ी सी सावधानी रखें। यह पौधा कोई जहरीला पौधा नहीं है, यह आराम से प्रयोग कर सकते हैं।